आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टॉप 5 RGB गेमिंग कीबोर्ड, जिनमें से आपको कोई ना कोई गेमिंग कीबोर्ड जरूर पसंद आ जाएगा। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। नंबर 1 रीड्रैगन डाइस K509। इस कीबोर्ड में आपको मैकेनिकल RGB गेमिंग कीज मिल जाएंगी। इसमें 7 RGB कलर होंगे। इस गेमिंग कीबोर्ड का सबसे खास और स्पेशल फीचर यह है कि ये वाटरप्रूफ कीबोर्ड है, जिससे अगर आप कभी चाय वगैरह पी रहे हो, टेबल पर रखे हुए, तो गिर जाने से ये कीबोर्ड खराब नहीं होगा। और इसके अलावा यह 7 RGB लाइट्स के साथ तो आता ही है, मैकेनिकल कीबोर्ड भी है। इस कीबोर्ड की प्राइस है 1090 रुपीज। और मैं आपको बता दूं कि अमेजोन पर कोई प्राइस फिक्स नहीं होता है, इसलिए आप जब कीबोर्ड लें तो अपनी एक बार प्राइस जरूर चेक कर लें। नंबर 2 HP GK320। इस कीबोर्ड में आपको 4 RGB LED लाइट्स देखने को मिलेंगी और इसके अलावा इसमें आपको मैकेनिकल स्विच मिल जाएंगे। इसके अलावा इसमें विंडोज की लॉक करने का ऑप्शन भी मिलता है और क्वालिटी वगैरह इसमें आपको बेस्ट मिलेगी, क्योंकि ये HP की तरफ से आने वाला कीबोर्ड है। नंबर 3 रीड्रैगन शिवा K512 गेमिंग कीबोर्ड। इस कीबोर्ड में भी आपको मैकेनिकल की के साथ RGB LED कलर से लाइट मिल जाती हैं और इसके अलावा इसमें आपको मल्टीमीडिया कीज, माइक्रो कीज वगैरह की सुविधा मिलती है और मीडिया की कंट्रोलर भी मिलता है। इस कीबोर्ड की प्राइस है 1999 रुपए। नंबर 4 जेब्रॉनिक्स जेब मैक्स गेमिंग कीबोर्ड। इस कीबोर्ड में आपको आज के सभी कीबोर्ड से ज़्यादा लाइट 18 RGB लाइट्स मिल जाएंगी, जिनको आप प्रोग्राम कर सकते हैं। इसके अलावा भी इसमें आपको मैकेनिकल कीज के साथ वायरस, रेस्ट, हॉट की एंड मीडिया कीज वगैरह मिल जाएंगी। इस कीबोर्ड में आप RGB लाइट्स की भी ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि इसको 6 लेवल तक कम ज़्यादा कर सकते हैं। इस कीबोर्ड की प्राइस है 3849 रुपीज़। नंबर 5 लॉजिटेक G213 गेमिंग कीबोर्ड। इस गेमिंग कीबोर्ड में आपको RGB लाइट्स के अलावा इसमें आप RGB लाइट्स को कस्टमाइज भी कर सकते हैं और RGB लाइट्स कस्टमाइज करने के अलावा इसमें आप गेम मोड को भी कस्टमाइज कर सकते हैं और इसमें आपको अलग से डेडिकेटेड मल्टीमीडिया कीज का भी ऑप्शन मिलेगा। इस कीबोर्ड की प्राइस है 4495 रुपीज़। आप इन सभी कीबोर्ड को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से बाय कर सकते हैं एंड उसको चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा आप इसमें अपना ओपिनियन एंड नेक्स्ट टॉपिक भी कमेंट करके हमें बता सकते हैं।